दोस्तों क्या होगा अगर हम च्युइंगम को गलती से निगल जाए, इससे हमारी मौत हो जाएगी या फिर कुछ और। इस वीडियो में हम जानेंगे कुछ अननोन फैक्ट्स। नंबर 1, दोस्तों आपको हमारे भारत की सबसे मशहूर म्यूजिक कंपनी टी सीरीज के बारे में तो पता ही होगा, लेकिन क्या भी बात जानते हैं आखिरकार इस टी का मतलब क्या है? तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इस टी का मतलब त्रिशूल है। दरअसल इस कंपनी के ओनर जो कि गुलशन कुमार थे, वह भगवान शिव जी के बहुत बड़े भक्त थे, इसलिए उन्होंने अपनी कंपनी का नाम यह रखा। नंबर 2, साइकोलॉजी के हिसाब से लोगों को सत्य घटना से ज्यादा अफवाहों पर जल्दी यकीन होता है। नंबर 3, क्या होगा अगर हम च्युइंगम को गलती से निगल जाएं, तो इससे हमारी मौत तो नहीं होगी, लेकिन उस च्युइंगम को डाइजेस्ट करने में हमें लगभग 7 साल लग जाएंगे। वैसे कि आपने कभी च्युइंगम को निगला है? नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लेके बताना। और अगर वीडियो में कुछ अच्छा देखने को मिला हो तो नीचे सब्सक्राइब बटन जरूर दबा के जाना।